गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हो आप लोग? आई एम वेरी वेल एंड आज है मंडे, स्टार्ट ऑफ द वीक। काम बहुत है करने का, मौसम अच्छा हो रहा है गाइस। एंड एज आई टोल्ड यू, यस, काम बहुत है ऑफिस में भी। और बस अभी आज मैं देर से ही उठी हूँ बिकॉज आई स्लेप्ट वेरी लेट येस्टरडे। सो आज मैं देर से उठी हूँ, अब मेरा ऑफिस स्टार्ट हो गया है। सो आई विल कीप सीइंग यू इन बिटवीन। गाइस, कैसे हो आप लोग? इट्स अ वेरी वेरी बिजी डे टुडे गाइस। ऑफिस का काम भी ज़्यादा है, भूख भी लग रही है, तो अब खाना क्या, ब्रेकफास्ट बनाना शुरू कर रही हूँ। आई नीड टू ईट समथिंग, आई एम वेरी वेरी हंग्री। सो आई एम जस्ट गोइंग टू प्रिपेयर सम एवोकाडो सैंडविच एंड मैंने चाय रख दी है, तो बस वो बनाती हूँ। बहुत ज़्यादा काम हो गया है गाइस ऑफिस का भी, एंड फिर खाने पीने का कुछ सुध नहीं रहता है। इस टाइम पे मैं डेफिनेटली मिस करती हूँ कि कोई कुक वुक होना चाहिए। वेदर देख लो आप कैसा हो रहा है। इट्स नाइस एंड ब्राइट, कपड़े धोने वाला मौसम है। So, घूम तो अभी सकते नहीं हैं क्योंकि ऑफिस चल रहा है तो। और आप लोग कैसे हो? डू लेट मी नो। So यहाँ पर I thought I'll do a voiceover because my husband was just working, in the next room, so I couldn't be very loud. So yes, guys, I'm making avocado sandwich, and these are the avocados that I got from Costco, and they are quite ripe and big in size as well. So it's enough for two people. तो इसमें बस मैंने थोड़े अब मैं इसको अच्छी तरह से मैश कर रही हूँ, एंड सो दैट इट्स लाइक प्रॉपरली स्मूथ, एक तरह से पेस्ट बन जाए इसका। एंड उसके बाद मैंने इसमें थोड़े प्याज डाले थे, एंड आई हैव पुट सम टोमेटोज एज वेल। आई थिंक मैं यहाँ पर बस स्क्रिप्ट कर रही हूँ कि बिकॉज आई वॉज वेरी बिजी ऑन द कॉल्स एज वेल, एंड मैं वही डिस्कस करी थी कि आजकल हम लोग सब लोग रिमोट काम करते हैं, एंड धीरे धीरे आई एम श्योर अब कंपनियाँ बुला रही हैं कि आप घर, अब आपको ऑफिस आना है, ऑफिस से काम करो। बट स्टिल वीव गॉट फ्यू ऑफिस स्टिल हैव दैट प्रिविलेज दैट यू कैन वर्क फ्रॉम होम, बट स्टिल पीपल डोंट वांट टू बी ऑन कॉल्स लाइक। मतलब पहले आप ऑफिस में जाते थे तो आप एक दूसरे के वर्क स्टेशन पे जाके बात कर लेते थे, जल्दी से चीज़ें रिजॉल्व हो जाती थी। यहाँ पर आप बात करना चाहो तो कुछ लोग बात ही नहीं करना चाहते हैं, दे जस्ट वांट टू वर्क ऑन देयर ओन एंड नॉट टू बी डिस्टर्ब। बट गाइज, थिंक अबाउट द टाइम व्हेन यू वर गोइंग टू ऑफिस। सो दैट इज़ व्हाट आई वाज स्क्रिपिंग अबाउट बिकॉज आज मेरे ऑफिस में कुछ ऐसे ही चल रहा था। बट एनीवेज, बस तो एवोकाडो मैंने अच्छी तरह से मैश कर दिया था, फिर उसमें मैंने डाल दिए थोड़े हैलोपिनोज़, और उसमें डाल दिए मैंने थोड़े प्याज, तो आपने देखा था मैं काट रही थी। और उसके बाद मैंने थोड़े इसमें टोमेटोज़ भी डाले थे। और मसाले में मैंने सिर्फ इसमें पेपर डाला है और थोड़ा सा सॉल्ट डाला है, ज़्यादा सॉल्ट नहीं डाला है बिकॉज हैलोपिनोज़ भी में भी सॉल्ट होता है, बिकॉज आई गॉट दोज जो विनेगर वाले हैलोपिनो जो होते हैं। एंड गाइस, आप बताना मुझे, इसको हैलोपिनोज़ बोलते हैं या हैलोपिनियोज़ बोलते हैं? बिकॉज दे आर फ्यू पीपल हु से हैलोपिनियोज़, एंड आई फाइंड इट वेरी वियर्ड बिकॉज इट इज़ हैलोपिनोज़ एज पर द स्पेलिंग। बट आप मुझे बताना कि ये सही है क्या गलत है। एंड दैट्स इट गाइस, दिस इज़ लाइक अ प्रॉपर गुआकामोली की रेसिपी। आप इसको डोरिटोज़ या एनी काइंड ऑफ क्रिस्प के साथ भी आप खा सकते हो, बट आई हैड इट विद ऑलिव ब्रेड। I got this from Waitrose recently, guys, and this bread is amazing. Chasing waterfalls. So guys, this is the olive bread that I got. This is the olive bun. It tastes really really good with tandoori chicken or anything. मैं पहले ऑफिस में बहुत खाती थी ये। तो अब मैं क्या करूँगी कि थोड़ी सी इसमें क्रीम चीज़ लगाऊंगी। ये मैं वेट्रो से लेके आई थी, एंड ये बन्स भी वहीं के हैं। आप ज़रूर ट्राई करना ऑलिव ब्रेड, इट इज़ अमेजिंग इफ़ यू नॉट ट्राइड इट बिफोर। So now I'll just put some avocado. I'll make sure that I'll put a lot because it was a big avocado, and for the two of us it's massive. तो अभी तो मैं जितना इसमें जा रहा है, बस गाइस ये प्रिपेयर पूरा हो गया है। तो बस बन के बीच में मैंने थोड़ा ये गुआकामोले लगा दिया है, जो एवोकाडो की मैंने पूरी क्या कहोगे इसको, guacamole जो बनाई थी एक तरह से। एंड थोड़ा साइड में भी रख दिया गाइस बिकॉज इसको ऐसे भी एज अ सैलड खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है। सो दैट इज़ व्हाट आई प्रिपेयर्ड, दैट इज़ काइंड ऑफ माई ब्रंच। इट्स क्वाइट फिलिंग। मेरे पास बन्स भी यहाँ पर दो ही थे, तो आई प्रिपेयर्ड वन फॉर माई सेल्फ एंड वन फॉर माई हस्बैंड। एंड yes guys, it's a great option, it's a very quick and healthy option as well. And so this is guys how it looks. It was very tasty, काफ़ी अच्छा था। एंड ये ऑलिव ब्रेड मुझे मेरी फेवरेट है। आई एज आई टोल्ड यू बिफोर, मैं इसको तंदूरी चिकन वगैरह किसी भी साथ खा चुकी हूँ, एंड इट्स वेरी नाइस। और बस अब मैं अपने लिए बना रही हूँ। हाँ, इतनी अच्छी धूप आ गई है, बट
ये सच में आँख पे बहुत चुभती है। ओह शिट, क्रीम चीज़ लगाना भूल गई। कोई बात नहीं, यहाँ लगा देती हूँ। आई थिंक ये तो अभी इतना ही था बर्गर, आई मीन ये बंस, बट इफ आई वांट टू हैव मोर देन आई गॉट सम breads. I'll show you which ones. One second. ये वाली ऑर्गेनिक, ये है ना चिकपी एंड लेंटिल क्रैकर्स, तो जो पता बचा ये क्या नॉलेज है। That's like a quick brunch. I know बहुत ज़्यादा नहीं है, but that's it guys. I hope you have a good week. आगे I'll probably vlog in the evening. I have a plan to go to the gym, so I'll be going to the gym in the evening. I've got my cycling class, and then I have to prepare something for dinner. So I'll show you how it tastes. बहुत अच्छा है guys, बहुत अच्छा, simple and healthy. सो गाइस आज लगता है इन्हीं सब चीज़ों खाने का दिन है। बस फिर दोपहर में शाम को स्नैक मैंने ये खाया, और फिर शाम को मैं गई जिम, मैंने साइकिलिंग क्लास करी, और ये है मेरे आप वापसी का शॉट। आप देख रहे हो मुंह पूरा लाल हो गया मेरा। एंड दैट इज़ हाउ आई एक्चुअली लाइक इट इज़ वेल। इट वाज अ ग्रेट साइकिलिंग क्लास गाइस, बहुत दिनों बाद गई थी तो थोड़ा हार्ड था, बट इट वाज नाइस। आई मीन बहुत दिनों बाद जिम नहीं गई थी, बहुत दिनों बाद मैंने साइकिलिंग की क्लास करी थी, तो येस इट वाज अ बिट हार्ड। एंड जाने से पहले मैं ये दाल वगैरह बना के गई थी, सो इट वाज क्विक फॉर मी बिकॉज आई वांट टू हैव माय डिनर ऑन टाइम एज वेल। सो दिस इज़ द दाल प्रिपेयर्ड, द ब्राउन दाल, आई डोंट नो द नेम ऑफ इट, बट ब्राउन दाल प्रिपेयर करके रख के गई थी मैं। और बस दाल यहाँ पर मेरे राइस भी तैयार था इंस्टेंट पॉट में, मैंने अपने लिए थोड़ा सा किनवा भी बनाया था, सो दैट इज़ व्हाट आई हैड गाइस। और बस उसके बाद आई टेक अ क्विक शावर एंड देन फिर मैंने थोड़ी पूजा करी, अपना स्किन केयर किया, बिकॉज नहाने के बाद कुछ भी मैंने क्रीम व्रीम नहीं लगाई थी, तो मैंने सोचा कि पूजा के बाद लगा लेती हूँ। इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सो इट्स माई डेली रिचुअल दैट आई डू, as I told you before as well, vitamin C serum, and then there's another serum that I apply, and then there is my moisturizer that I use. Um, that's it guys, so that was my day. After this I just had some food, और मुझे फिर थोड़ा ऑफिस का काम भी करना था तो वो किया बस। एंड दैट्स द एंड ऑफ द डे, एंड इट वाज अ ग्रेट डे, प्रोडक्टिव डे, बिजी बट नाइस। आई थिंक काफ़ी सारी चीज़ें आई थिंक आई डिड इन माई ऑफिस दैट आई वाज सपोज टू डू, एंड देन आई वेंट टू द जिम एज वेल। सो अगर मैं जिम चली जाती हूँ तो मुझे अपना दिन काफ़ी प्रोडक्टिव लगता है, बिकॉज दैट इज़ वन थिंग जो हमेशा मैं प्रोक्रेस्टिनेट करती हूँ, एंड आई थिंक now that I've started going, I feel really, really good. So thank you guys for watching my video. Hope you have a good week ahead. I will make some more videos and come and post it during the week. I hope you have a lovely week, and please subscribe to my channel if you haven't already. Please post your comments whether you're liking my video or not. Please guys, I need your support. Thank you so much. Bye.